हेलो दोस्तों, आज हम बात करेंगे फैंसीडाइल DX सिरप के बारे में बात करेंगे। एक अच्छा सिरप है। अब बात करें तो इसमें क्या साल्ट आपको देखने को मिलेगा। डेक्सोमिथाफेन आप में देखने को मिलेगा, हाइड्रोब्रोमाइड और क्लोरोफेनिनामाइड मैलेट आपको इसमें देखने को मिलेगा। और ये फैंसीडाइल DX के नाम से आपको सभी मेडिकल स्टोर पर आसानी से मिल जाएगा। अब बात करें तो इसके यूज के बारे में, किस तरह की कंडीशन में इसको दिया जाता है। किसी को जो खांसी हो जाती है, जिसमें बलगम नहीं आता साथ में, तो उस कंडीशन को ठीक करने के लिए इसका बहुत ही अच्छा यूज किया जाता है। या फिर किसी के गले में जो खराश रहती है, तो उसको भी ठीक करने के लिए इसका बहुत ही अच्छा यूज किया जाता है। अब बात करें तो इसकी डोज के बारे में, इसको कैसे लेना है। जो कोई अडल्ट पेशेंट है, जैसे 18 साल से ऊपर का कोई पेशेंट है, तो उसमें इसको 10-10 ml सुबह शाम दिया जाएगा। और जब भी आप इस सिरप को लेते हैं तो एक बार अपने डॉक्टर की सलाह लें, उसके बाद ही इस सिरप का यूज करें। ऐसी ही छोटी और महत्वपूर्ण जानकारी के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी दबा लें, जिससे कि आने वाली नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके।